हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। वेलकम टू एसएससी हब। एसएससी हब चैनल में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे कुछ मेंसुरेशन का क्वेश्चंस, जिससे मेंसुरेशन क्वेश्चन का सीरीज हमारा स्टार्ट हो चुका है। एंड ये जो क्वेश्चन मैं डिस्कस कर रहा हूँ, आप खुद सोचिए ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है या नहीं है। मैं नहीं बताने वाला हूँ कि क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देख लीजिए कि क्वेश्चन का लेवल कैसे है, आपके लिए सही है, आप कर पाते हो या नहीं कर पाते हो। ओके, मेरे से जो तो क्वेश्चन लेवल इजी होना चाहिए। तो बिना लेट करते हुए शुरू करते हैं इस क्वेश्चन का सीरीज, जो मेंसुरेशन का क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 1 क्या दिया है। नीरज हैज अग्री टू मो द फार्म लॉन व्हिच इज ए 20 मीटर बाय 40 मीटर रेक्टेंगल। ओके, द मोयर mows 1 meter wide strip. If Neeraj start at one corner and mows around the lawn towards the center, about six mow many times about six many times, I think about six many times would he go around before he has mowed half the lawn. Okay, तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नीरज हैज एग्रीड टू मो द फार्म लॉन। एक नीरज क्या किया, एक लॉन को माव करने के लिए, खुदाई करने के लिए बैठ गया। तो लहर जो पहले उसका जो इसका मैं सॉल्यूशन लिख दिया हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं इसका सॉल्यूशन। एरिया ब्लॉन्ड आपका पहले कितना हो जाएगा, 20 इंटू 40 मीटर था, दैट इज़ 800 मीटर स्क्वायर्स। एंड यहाँ पे जो एरिया ऑफ द हाफ ऑफ द लॉन दिया है, यहाँ पे देखिए हाफ ऑफ द लॉन दिया है, बिफोर ही हैज माउड हाफ ऑफ द लॉन। ओके, हाउ मेनी टाइम अबाउट दिस इज अबाउट हाउ मेनी टाइम्स वुड ही गो अराउंड बिफोर ही हैज माउड हाफ लॉन। हाफ लॉन माउंट करने से पहले कितना राउंड चल रहा होगा। तो क्वेश्चन समझ में आ गया। मैं यहाँ पे सॉल्यूशन लिख दिया हूँ इस क्वेश्चन का। तो एरिया ऑफ हाफ लॉन आपको कितना मिल जाएगा, 400 मीटर स्क्वायर। अगर टोटल का एरिया लॉन का 800 मीटर स्क्वायर है, तो हाफ इसका कितना हो जाएगा, 400 मीटर स्क्वायर। एरिया लेफ्ट आफ्टर मोइंग 2 राउंड्स। ओके, 2 राउंड्स ख़त्म करने में उसको कितना मीटर स्क्वायर वो कंप्लीट कर देगा, 36 इंटू 16, दैट इज़ 570 मीटर स्क्वायर। देन एरिया लेफ्ट आफ्टर मोइंग 3 राउंड्स। 3 राउंड्स में कितना होगा, दो बार कम होके जाएगा। क्योंकि 2 बार कम हो जाएगा, क्वेश्चन ठीक से पढ़ लीजिए। यहाँ पे दिया है 20 मीटर लिखा है। द माउस 1 मीटर वाइड स्ट्रिप मीन्स आपका यहाँ से 1 मीटर जाएगा, यहाँ से 1 मीटर जाएगा। ओके, मीन्स एक विड्थ के बारे में बता रहा है, इसीलिए मैं राइट यहाँ पे लिख दिया कि फर्स्ट 2 राउंड्स में 576 मीटर स्क्वायर जाएगा। एंड 3 राउंड्स में जाएगा कितना, मीन्स लेंथ में 2 कम हो जाएगा, ब्रेथ में भी 2 कम हो जाएगा, दैट इज़ 470 मीटर स्क्वायर। सिमिलरली आपका फोर्थ में कितना हो जाएगा, 2 कम हो जाएगा, दैट इज़ 384 मीटर स्क्वायर। दस ही हैज़ टू मेक राउंड स्लाइटली लेस देन 4। ओके, तो 4 राउंड से वो क्या करेगा, देखिए हमको तो क्या है 400 मीटर स्क्वायर लाना है, हम 384 तक आ गए। मीन्स ये आपका लगभग 4 से कम, थोड़ा 4 से कम होगा। ओके, 4 तो नहीं होगा, 4 से कम थोड़ा होगा, तो दैट इज़ लगभग 3.9 3.8 समथिंग इसका आंसर होगा। ओके, आई थिंक समझ में आ गया मैं आपको क्या बोलने वाला हूँ। यहाँ पे पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन दे दिया, क्वेश्चन का आंसर मैं खुद लिख लिया ताकि आपको समझ में आ गया। ओके, 400 मीटर स्क्वायर करना था। ओके, तो यहाँ पे क्वेश्चन पर क्या, अप्रोक्सीमेटली हाउ मेनी राउंड्स, अप्रोक्सीमेटली हाउ मेनी टाइम्स, कितना टाइम्स लगा। तो यहाँ पे लगभग 3, यहाँ पे देखिए हम 384 तक पहुँच गए, हमको 484 लगभग आपका 4 ही हैज़ टू मेक अराउंड लाइक स्लाइटली लेस, मीन्स 3.9 3.8 इतना अराउंड में वो कंप्लीट कर देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था, क्वेश्चन समझने में तकलीफ हो जाएगा। Euclides has a triangle in mind. Its longest side has length 20 centimeters and another of its side has 10 centimeters. If its area is 80 centimeters squares, what is the exact length of its half size? क्या बोल रहा है, बोल रहा है एक फिगर है, एक ट्रायंगल है। मैं इसे मान लेता हूँ ट्रायंगल को, सॉरी, अच्छा ट्रायंगल बोल रहा है। इसका जो लॉन्गेस्ट साइड है वो 20 सेंटीमीटर है। मैं इसको डी मान लेता हूँ, इसको ए मान लेता हूँ, इसको बी मान लेता हूँ, नहीं इसको काम करते हैं, इसको सी मान लेते हैं। ओके, क्योंकि मुझे एक कंस्ट्रक्शन करना है इस फिगर में। तो बोला इसका जो लॉन्गेस्ट साइड है वो 20 सेंटीमीटर है। क्वेश्चन को ध्यान से समझिए। इल्यूस हैज ए ट्रायंगल इन माइंड, इट लॉन्गेस्ट साइड हैज़ 20 सेंटीमीटर्स एंड अनदर ऑफ इट साइड हैज़ लेंथ 10 सेंटीमीटर्स। अनदर साइड मान लो ये ए हमारा 10 सेंटीमीटर है, ए सी हमारा 10 सेंटीमीटर है। एंड इसका जो एरिया है वो 80 सेंटीमीटर्स। किसका, एक ट्रायंगल का एरिया 80 सेंटीमीटर्स।
ये आपका हाइट नहीं है, याद रखना। व्हाट इज़ द एग्जैक्ट लेंथ ऑफ द थर्ड साइड मीन्स हमको सपोज इसका एक्स का लेंथ एग्जैक्ट लेंथ मुझे फाइंड करना है, तो मुझे कैसे फाइंड करेंगे? देखिए मैं यहाँ पे एक लॉम डाल देता हूँ, मीन्स ऑल्टीट्यूड डाल देता हूँ यहाँ पे। ओके यहाँ पे एक ऑल्टीट्यूड डालते हूँ, ये 90 डिग्री में करेगा एंड ऑल्टीट्यूड होगा, हाइट भी वही होगा। ओके तो इसका जो एरिया अभी क्या हो जाएगा ना, हाफ इंटू बेस इंटू हाइट, ओके इक्वल टू 80 सेंटीमीटर्स। तो दैट इम्प्लाइज हाफ इंटू बेस कितना है 10 है, इंटू हाइट इक्वल टू कितना हो जाएगा 80 सेंटीमीटर्स। तो आपको यहाँ से सॉल्व करेंगे, हाइट आपको कितना मिलेगा 16 सेंटीमीटर्स, मीन्स से आपको 16 सेंटीमीटर्स। ओके उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, इसके बाद हम सपोज ये ए बी है, ओके एच मिल गया 16, ए मिल गया 10, मीन्स ये 90 डिग्री है, ये तो 90 डिग्री है ना। तो हम 20 का स्क्वायर से 16 का स्क्वायर अगर माइनस कर देंगे तो हमको ए बी का स्क्वायर मिल जाएगा। 20 का स्क्वायर मुझे कितना मिलेगा 400 एंड 16 का स्क्वायर दैट इज़ 256। 400 से अगर मैं 256 को माइनस करूँगा तो मुझे मिलेगा 144 का रूट ओवर दैट इज़ 12। मीन्स ये जो टोटल पार्ट है आपका 12 है, ये 2 है मीन्स ये 2 है, मीन्स ये 10 है मीन्स ये 2 है। तो एक अभी ए कितना निकलेगा ना, 16 का स्क्वायर प्लस 2 का स्क्वायर का रूट ओवर दैट इज़ 256 प्लस 4 दैट इज़ 260। तो इसका जो एरिया का लेंथ होगा, सॉरी लेंथ होगा साइड का, वो होगा अप्रोक्सीमेटली 260 रूट ओवर ऑफ 260। क्वेश्चन समझ में आ गया? फिर से समझा देता हूँ क्वेश्चन को टोटल इरेज कर देता हूँ, ठीक है। तो वाला एक फिगर है, इससे हमारे पास ये फिगर था, मैं इसको डी माना था, इसको ए माना था, इसको सी माना था। ओके एंड यहाँ पे आपको यह अल्टीट्यूड डालना पड़ेगा, वो बाद में भी डिस्कस करेंगे। वो वाला इसका जो लार्जेस्ट साइड है वो 20 सेंटीमीटर है एंड इसका जो स्मॉलेस्ट साइड है वो 10 सेंटीमीटर है। ओके एंड आपको एक्स निकालना है। ओके आप ऐसे को निकालेंगे कैसे? देखिए अगर मैं यहाँ पे एक ऑल्टीट्यूड डाल देता हूँ, ऑल्टीट्यूड डालूंगा मीन से 90 डिग्री होगा एंड देखिए इसका जो एरिया दिया था आपको 80 सेंटीमीटर स्क्वायर, मीन्स हाफ इंटू बेस इंटू हाइट, बेस यहाँ पे 10 है इंटू हाइट मीन्स ट्रायंगल डी, इसको ये लेता हूँ, ये ट्रायंगल ए बी डी का एरिया निकाल देते हैं तो इक्वल टू 80 सेंटीमीटर्स। तो इसको अगर मैं सॉल्व करूँगा तो एज का वैल्यू मुझे मिल जाएगा 16 सेंटीमीटर्स, मीन्स ये जो हाइट है इसका 16 सेंटीमीटर मुझे मिल गया एंड मुझे ए लेंथ भी चाहिए। अगर ए लेंथ मुझे मिल गया तो ए आपका 90 डिग्री है, ए लेंथ मुझे पता है, ए लेंथ का स्क्वायर प्लस ए लेंथ का स्क्वायर इक्वल टू इसका स्क्वायर एक्स का स्क्वायर, तो एक्स का वैल्यू मुझे मिल जाएगा। तो अभी मैं क्या कर सकता हूँ, अभी मैं यहाँ पे देखिए अगर मैं 20 का स्क्वायर से 16 का स्क्वायर का माइनस कर दूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा ना, ए बी का स्क्वायर मिल जाएगा नहीं मिल जाएगा। 20 का स्क्वायर 400 एंड इसका होता है 256 दैट इज़ ए बी का स्क्वायर एंड ए बी का वैल्यू यहाँ पे ए हो जाएगा 144, ए बी का वैल्यू आपका हो जाएगा 12। आई थिंक समझ में आ गया। आपका जो ए बी का वैल्यू है वो 12 सेंटीमीटर है, इससे 10 है मीन्स ये आपका 2 होगा एंड इस ट्रायंगल में ए ट्रायंगल में ये आपका 90 डिग्री ऑल्टीट्यूड एंड ए 16 है 2 है, ए कितना हाइपोटेन्यूज एक्स है तो 16 का स्क्वायर 256 प्लस ए 4 का रूट ओवर दैट इज़ 260 रूट ओवर। इसका करेक्ट आंसर है, एक्स का वैल्यू जो होगा वो हमारा होगा 260 रूट ओवर। क्वेश्चन समझ में आ गया? क्लियरली समझ में आ गया? बस अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करेंगे। एक स्क्वायर हुज साइड इज 2 मीटर हैज़ इट्स कॉर्नर कट अवे सो एज टू फॉर्म एन ऑक्टागन विथ ऑल साइड्स इक्वल, देन द लेंथ ऑफ ईच साइड ऑफ द ऑक्टागन इन मीटर इज हाउ मच। ठीक है, तो बोल रहा है स्क्वायर है, इसको और छोटा से करेंगे। वो बोला एक स्क्वायर है, ध्यान से देखिए, इसका साइड को मैं काट दिया, साइड को काट दिया, दैट ऑक्टागन बन गया। यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से ऐसे काट दिया, ऑक्टागन बन गया। 1 2 3 4 5 6 7 8 एक ऑक्टागन बन गया। ओके, मैं इसको नंबरिंग दे देता हूँ, ये डी है सपोज, ये सी है, ये हमारा ए है, ये बी है, ऐसे नंबरिंग दे देता हूँ। ओके, सपोज मान लो मेरा ऑक्टागन का साइड कितना है, एक्स है। ऑक्टागन सपोज एक्स है, सॉरी ऑक्टागन साइड मेरा एक्स है, मीन्स ये आपका एक्स है। सिमिलरली ए भी आपका कितना हो जाएगा, नहीं तो आप एक्स ना मान के आप एक्स काम कर सकते हैं, ऑक्टागन का साइड ना मान के इसको एक्स मान लेते हैं। अगर ए एक्स है मीन्स स्क्वायर का, अगर ए साइड एक्स है तो ऑक्टागन का साइड तो सेम रहेगा ना, तो ए एक्स होगा मीन्स ए भी आपका एक्स होगा एंड ए भी एक्स होगा, क्योंकि ये 90 डिग्री स्क्वायर है। तो एक्स एक्स है मीन्स ए कितना हो जाएगा, √2x होगा या नहीं होगा। तो सिमिलरली ए जो साइड होगा
ए बी मिल जाएगा मुझे √2x एंड सिमिलरली ए बी √2x बेसिकली सबका साइड मिलेगा, मीन्स आपका जो ऑक्टागन का साइड है वो मिलेगा मुझे √2x। आई थिंक इतना तो समझ में आ गया होगा। अभी इसका जो देखिए टोटल आपका स्क्वायर का साइड है 2 मीटर्स, ओके, एंड यहाँ से x से यहाँ से x से, तो ए वाला कितना हो जाएगा, ए वाला जो होगा 2 - 2x होगा या नहीं होगा। तो दिस इज इक्वल टू 2 - 2x का वैल्यू हमको दिया है √2x, यही तो दिया है ना, क्योंकि ऑक्टागन का साइड है √2x। हम यहाँ पे लिखा दिए टोटल 2 है, यहाँ पे x देखिए टोटल 2 है एंड यहाँ से यहाँ तक x है, एंड ये जो वैल्यू ये जो ऑक्टागन का साइड कितना हो जाएगा मुझे ना 2 - x + x दैट इज 2x, ये मिल गया। तो दिस 2 - 2x का वैल्यू √2x, आप क्या कीजिए ना 2 का वैल्यू इक्वल टू कितना हो जाएगा ना √2x + 2x। x अगर मैं कॉमन ले जाऊंगा, सॉरी यहाँ पे अगर मैं x नहीं कॉमन लेके मैं एक चीज़ कर सकता हूँ, यहाँ पे अगर मैं √2x कॉमन ले जाता हूँ कोई बात नहीं, अगर √2x में कॉमन ले जाऊँगा तो बचे क्या 1 + √2, यही तो बचेगा ना। देखिए √2x अगर कॉमन ले जाऊँगा तो मुझे क्या बचेगा 1 + √2, तो दिस इज इक्वल टू 2, दिस इज पार्ट इक्वल टू 2, ओके। तब आपको अभी क्या निकालना है, अभी x का वैल्यू निकाल लेंगे। अगर x का वैल्यू मैं निकालूंगा तो देखिए तो ये हो जाएगा कितना √2x का वैल्यू, बच्चे √2x का वैल्यू मेरा हो जाएगा √2x का वैल्यू हो जाएगा 2/1 + √2 हो जाएगा, नहीं हो जाएगा। तो x का वैल्यू कितना हो जाएगा 2/1 + √2 × √2 दैट इज 2/√2 + 2, 2/2 + √2, 2/2 + √2 इसका आंसर होगा। अब इसको सॉल्व कीजिए, x का वैल्यू निकाल दीजिए, मैं आपको पूरा बता दिया 2/2 + √2 होगा, या फिर इसको लिख सकते हैं √2/√2 + 1, आप जैसे भी लिख सकते हैं, आपकी मर्जी। आप मुझे ये जो तीनों क्वेश्चन आपको दिया कितना इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इस ठीक ठाक है क्वेश्चन, या इससे भी थोड़ा हाई लेवल का देना होगा, ओके, इससे भी हाई लेवल कल मैं दूंगा, इससे भी हाई लेवल, ओके। तो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, थैंक यू।